पोलो उपरे 3 फुट्र पानी यातायात बाधाप्राप्त नवरंगपुर जिला नंदाहांडी ब्लॉक दहणा डंगर भेड़ा मझिरे थिबा बांगिरी पोलो उपरे 3 फुट्र पानी प्रवाहित होउछि। फल रास्ता उपरे 3 फुट उच्चर पानी चालुछि एवं जिला मुख्यालय सहित 3टी पंचायतर जोगाजोग विच्छिन्न होइछि। ए रास्ता नंदाहांडी ब्लॉक कार्यालय एवं जिला मुख्यालय को संजोग करुवा एकमात्र मुख्य रास्ता। पोलो उपरे पानी प्रवाहित हेबा द्वारा निज जरूरी काम नवरंगपुर जाउथवा लोके पोलो उपरे यातायात करि न पारि पोलोर उभय पार्श्वरे छिड़ा होइछन्ते। किंतु ये लगना वर्षा जो डहणा आम बांगिरी नाल ऊपर 3 ରୁ 4 फुट पानी जाफल जाई होने डहणु नवरंगपुर जावाई हूँ गोटे मुख्य रास्ता यातायात ये लगना वर्षा को असुविधा हो। नवरंगपुर मोर इमरजेंसी कम मेडिकल कम जाऊली रही जाइए दीर्घ 5 घंटा है आमर मुख्य रास्ताटा हूँ यहाँ ये रही जाइए 5 घंटा होगा 4 फुट पानी रोचे ऊपर जानला आ तो जाई हेनी अपेक्षा कर रही।